एक बार एक छोटी चिड़िया समुद्र किनारे बैठी थी। उसने देखा कि समुद्र की लहरें उसका घोंसला बहा ले गईं। चिड़िया बहुत दुखी हुई और गुस्से में समुद्र से बोली, मैं तुम्हारा सारा पानी पी जाऊंगी। सब लोग हंसने लगे, बोले, अरे छोटी चिड़िया, तुम इतनी बड़ी बात कैसे करोगी? लेकिन चिड़िया हिम्मत नहीं हारी। वह हर दिन अपनी छोटी चोंच से समुद्र का पानी उठाकर बाहर फेंकने लगी। उसकी कोशिश देखकर दूसरी चिड़ियाओं, जानवर और पक्षी मदद को आ गए। सबने मिलकर समुद्र से लड़ाई की। आखिरकार समुद्र ने घोंसला वापस कर दिया। सीख, चाहे हम कितने भी छोटे क्यों ना हों, लगातार कोशिश करने से बड़ा काम भी पूरा हो सकता है।